हेलो दोस्तों, हम जा रहे हैं जोग वाटरफॉल घूमने के लिए, जो कि एशिया का सेकंड लार्जेस्ट वाटरफॉल है। यहाँ शिवमोगा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में स्थित है। कुछ सफ़र करते हैं हम ट्रेन से, उसके बाद हम कुछ सफ़र करना पड़ता है टैक्सी से। इस तरह हम पहुँच जाते हैं जोग वाटरफॉल के करीब। और यहाँ पर जोग वाटरफॉल का नज़ारा बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। देखिए कितना सुंदर नज़ारा है यहाँ पर पब्लिक भी अच्छी खासी आई हुई है, जो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर पूरा टूरिस्ट प्लेस है, पूरा अच्छा देखने का मौसम, वेदर बहुत ही बढ़िया है। देखिए कैसा पूरा टूरिस्ट के हिसाब। यहाँ पर गर्मी में भी ऐसा ही पानी चलता रहता है। शेरावती नदी से जो पानी आता है वो ऐसा ही पानी चलता रहता है दोस्तों। ज़बरदस्त सीन है यहाँ का। यहाँ पर जो अगस्त सितंबर में पूरा फुल, ये जो दिख रहा है ना, पूरा फुल पानी आता है इधर से, झरने से फुल पानी गिरता है। इसकी गहराई देखिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा गहरा है झरना, बहुत ज़बरदस्त नज़ारा है। एक बार आप ज़रूर आइए इसको देखने के लिए। यहाँ पर रहने के लिए होटल वगैरह सब अवेलेबल रहती है दोस्तों। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।